चलिए बच्चों इधर देखिए। सो अगला जो मेरा आपके साथ डिस्कशन होगा दैट वुड बी ऑन व्हाट बेटा, किसके बारे में डिस्कस करेंगे अपन? कंडीशंस एंड वारंटीज। ध्यान से देखिए। सो कल मैं आपके साथ बात करता, वॉशिंग मशीन की बात करता, इफ यू रिमेंबर माय एग्जांपल। तो बच्चों वॉशिंग मशीन जैसी भी हो, मैंने क्या बोला था? इट मस्ट बी एबल टू वॉश क्लोथ्स। यस और नो बच्चों? हाथ से कपड़े उठाए, मुझे एक मसाज दे, बात करे मेरे से, कैसे हो दुष्यंत, ये सब चीजें वॉशिंग मशीन में नहीं हुई तो भी चलेगा। मतलब ये हो तो अच्छी है, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं, बट मेन कंडीशन क्या है? इट शुड बी एबल टू वॉश द क्लोथ्स। इट शुड बी एबल टू व्हाट बेटा? कपड़े धोने के लायक तो वॉशिंग मशीन ने होना चाहिए। मैं वॉशिंग मशीन लेके आया, दैट इज नॉट एबल टू वॉश द क्लोथ्स। मैं वॉशिंग मशीन लेके आया, वो कपड़े धोने के लिए कपड़े नहीं धो पा रही है, बट यस कपड़े उठा लेती है, हाथ से उठा के हम अपने अंदर रख लेती है, बात बात करती है, थोड़े बहुत काम कर देती है, कभी चाय पीने का मन करे चाय बना देती है, ये सब काम कर रही है तो कोई सेंस नहीं है, बट कपड़े वॉशिंग मशीन धो नहीं पा रही। तो मुझे बताओ, कॉन्ट्रैक्ट जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हुआ है उसका कौन सा पार्ट कंप्लाई नहीं हुआ है? इसेंशियल कंडीशन कंप्लाई नहीं हुई है, नॉन इसेंशियल कंडीशन कंप्लाई नहीं हुई है। तो क्या मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता हूं? हाँ या ना? सो बच्चों क्या नहीं से व्हाट इज कंडीशन? व्हाट इज कंडीशन? स्टिपुलेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, स्टिपुलेशन मतलब टर्म्स एंड कंडीशन रिलेटिंग टू कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। जो कॉन्ट्रैक्ट का क्या है? जो कॉन्ट्रैक्ट का मेन पार्ट है, और जो सेटिस्फाई नहीं होता तो अग्री पार्टी क्या कर सकती है, या बायर क्या कर सकता है? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर। तो इस केस में व्हाट वुड बायर डू? क्या इस केस में बायर जो है वो वॉशिंग मशीन वापस कर सकता है? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना मतलब क्या? यू टेक योर वॉशिंग मशीन बैक एंड गिव मी माय मनी बैक। डैमेजेस क्लेम। अच्छा अब बच्चे कंडीशन ही ब्रीच हुई तो तुमने क्या कर दिया? पूरा कॉन्ट्रैक्ट ही कैंसिल कर दिया, मतलब गुड्स ही वापस हो गए। अच्छा मान लो कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करती, कोई गुड्स कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता, बट क्या सेटिस्फाई करता है? वारंटी सेटिस्फाई करता है, तो क्या होगा? नहीं नहीं, अगर कोई गुड्स कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है और वारंटी भी सेटिस्फाई नहीं कर रहे तो तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट तो क्या हो गया? अब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो तुम वारंटी का चार्ट डालोगे कि वॉशिंग मशीन तो मैंने क्या कर दी है, वॉशिंग मशीन तो मैंने वापस कर दी ना, तो वारंटी सेटिस्फाई हो भी रही है, तो क्या मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट ही क्या हो गया है बेटा? मैंने कॉन्ट्रैक्ट ही क्या कर दिया है? कैंसिल कर दिया। सो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ब्रीच ऑफ कंडीशन ऑल्सो रिजल्ट्स इन ब्रीच ऑफ वारंटी? नहीं, ब्रीच वारंटी तो सेटिस्फाई हो रही है। मैंने बोला था कि वॉशिंग मशीन ऐसी भी है जो हाथ से कपड़े उठाए अंदर डाल ले, ये सब कर ले, लेकिन वो सब होने का भी सेंस नहीं है ना। क्यों नहीं है? कि कंडीशन ही क्या नहीं हो रही है बच्चों सर, तो कॉन्ट्रैक्ट ही खत्म हो गया तो वारंटी का कोई सेंस। सो कैन आई से breach of condition also results in what beta? Breach of condition also results in breach of warranty. तो ऋतिक वितिक आज आए नहीं थे, गायब हो गए? और देवांगी आई नहीं थी क्या? इन लोगों को पता था क्या कांड हुआ है रात को कल? ओके। और कौन है अपने दिसंबर में? कोई भी नहीं ना? तो बच्चों अब अपन इतने लोग ही हैं जो अपने को अकेले चलना है जर्नी में, ठीक है? और ऋतिक वितिक अपन को इन लोगों को इनको दोनों का रजिस्टर नहीं हुआ तो अपन इनको क्या बोलेंगे? रजिस्टर फॉर न्यू सिलेबस। दे विल बी रजिस्टरिंग इन द मंथ ऑफ अप्रैल। अप्रैल के पहले, 15 अप्रैल के पहले शायद इनको रजिस्टर कराना है। एंड वंस दे रजिस्टर बिफोर 15 अप्रैल दे विल बी अपीयरिंग फॉर एग्जाम्स इन मे। आपसे पहले एग्जाम देंगे वो। एंड इन दिसंबर आई बिलीव दे विल बी अपीयरिंग फॉर बोथ द ग्रुप्स। आपके लिए इंस्टीट्यूट वुड डू समथिंग। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, इंस्टीट्यूट मेरे ख्याल से कुछ करेंगे नहीं, तो ये तो डिस्क्रिमिनेशन होगा ना।
तो मेरे ख्याल से ओल्ड सिलेबस के बच्चों के लिए कुछ तो नहीं, तो वो तुमसे आगे निकल जाएंगे साला, जबकि रजिस्ट्रेशन तुमने पहले कराया है। तो ICSI would do something as far as my knowledge is concerned. ICSI would do something. ठीक है? Anyway, so breach of condition also results into what बेटा? Breach of warranty. ठीक है? अभी उनको पढ़ाना क्या है, उनके सब्जेक्ट बहुत इजी है उनको पढ़ाना। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के थोड़े से टाइप है, लॉजिकल रीजनिंग वो टाइम पास है, एकदम लीगल एप्टीट्यूड है, उसमें वही वर्ड्स की मीनिंग है, एब इनिशियो का मतलब क्या होता है, इंग्लिश है, एडवर्ब, एडजेक्टिव, वो सब है। देन एक उनका वो भी है जो अपन सेशन लेते थे क्लास में, वाइवा भी है उनका, 15 मार्क्स का वॉइस वाइवा है। ऑडियो ऑडियो वीडियो क्या? तो वो कैसे होगा वो? अच्छा, वो वीडियोस दिखाएंगे और उससे वो आपको क्वेश्चंस पूछेंगे शायद, तो क्या पता बच्चों। एनीवे तो ये हो गया नंबर 1। नंबर 2, एक मिनट, कॉन्ट्रैक्ट अगर ब्रीच हो गया तो वारंटी भी अपने आप क्या हो जाती है, सॉरी, कंडीशन अगर ब्रीच हो गई तो वारंटी भी अपने आप क्या हो जाती है। बट अगर क्या ब्रीच हुई है, अगर वारंटी ब्रीच हुई है, वारंटी ब्रीच हुई है मतलब, एक मिनट, वारंटी ब्रीच हुई है मतलब कुछ भी नहीं था वो, मैंने उसको बोला था कि बात भी करे, मसाज भी करे और कपड़े भी उठाए, वो तीनों नहीं करती। मैंने उसको बोला, हे वॉशिंग मशीन क्या कर रही हो, उसने बोला मुझे बात करना नहीं आता, भाड़ में जा, उसने बात नहीं की। मैंने बोला गिव मी मसाज, बोले आई डोंट नो। लेकिन बच्चों कपड़े ऐसे चकाचक धोए कि मैं क्या बताऊं, मेरा मन प्रसन्न हो गया बच्चों उसके कपड़े की धुलाई देख के, उसके कपड़े की धुलाई देख के आई फेल्ट सो गुड, बहुत अच्छा लगा मुझे। तो बच्चों कहना इसे कंडीशन तो सेटिस्फाई हुई है इस केस में, कपड़े तो एकदम अच्छे धुले हैं, बट क्या नहीं हुई सर, क्या क्या सेटिस्फाई नहीं हुई है, वारंटी सेटिस्फाई नहीं हुई है। इज दैट क्लियर? क्या सेटिस्फाई हुआ है बच्चों? कंडीशन तो सेटिस्फाई हुई है, बट क्या सेटिस्फाई नहीं हुआ, वारंटी सेटिस्फाइड नहीं हुई है। तो इस केस में क्या होगा, वुड यू कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट और वुड यू कंटिन्यू द कॉन्ट्रैक्ट? यू विल कंटिन्यू द कॉन्ट्रैक्ट। लेकिन ब्रीच ऑफ वारंटी हुई है तो उसके लिए क्या क्या आप डैमेजेस क्लेम कर सकते हो? कैन यू क्लेम फॉर डैमेजेस? आंसर इज यस। इज दैट क्लियर? चलिए बच्चों, नाउ अब सुनो ध्यान से। लेकिन बच्चों कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे क्या होता है बच्चों, ब्रीच ऑफ कंडीशन को, कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे क्या होता है, ब्रीच ऑफ कंडीशन को बायर क्या करता है, ब्रीच ऑफ वारंटी मान लेता है। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, अगर ब्रीच ऑफ कंडीशन को ब्रीच ऑफ वारंटी मान लिया, ब्रीच ऑफ कंडीशन को अगर क्या मान लिया, ब्रीच ऑफ वारंटी मान लिया, तो उसके कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे? देयर इज अ ब्रीच ऑफ वारंटी, ब्रीच ऑफ कंडीशन, ब्रीच ऑफ कंडीशन मतलब वो वॉशिंग मशीन कपड़े धो ही नहीं पा रही थी, बट मैंने क्या किया, ब्रीच ऑफ कंडीशन को क्या मान लिया, ब्रीच ऑफ वारंटी। ब्रीच ऑफ वारंटी बोल दो देयर इज अ ब्रीच ऑफ कंडीशन, बट मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं करूंगा, आई विल बी एडजस्टिंग विद द डैमेजेस। मैं क्या मान लूंगा, मैं डैमेजेस से काम चला लूंगा। सो इट मे हैपन, मतलब जो सेल कौन है बच्चे, जो बायर है, ऐसे कुछ केसेस हैं जहां पे क्या कर सकता है, ब्रीच ऑफ कंडीशन को क्या ट्रीट कर सकता है, ब्रीच ऑफ वारंटी। सो वॉशिंग मशीन कपड़े तो धोने से मना कर दी, फिर मैंने उससे बात की वॉशिंग मशीन क्या कर रही हो, तो मुझे जवाब देती कि कुछ नहीं यार बैठे हैं। मैंने बोला चाय बनाओ, ऐसी चाय बनाई, क्या बनाई, मैंने बोला वॉशिंग मशीन मसाज दो मेरे को, ऐसा मालिश किया उसने, बोले तुम्हारे घर पे जितने भी तेल लेके आओ, मैं तेल दिया, ऐसे मसाज किया, दर दर खुश हो गया मैं। फिर मेरा कपड़े उठाओ, कपड़े उठा के एकदम खेलने लगी बच्चों, मेरे घर पे घूमने लगी, परिवार की एक सदस्य बन गई।
बट कपड़े धोना उसको नहीं आता, कोई दिक्कत नहीं, मैं भूल जाऊंगा कि उसको कपड़े धोना नहीं आता, लेकिन मैं खुश हूं क्या उसके साथ? यस, आई एम वेरी हैप्पी विथ हर। तो मैं क्या कर सकता हूं? बायर अपने फायदे के लिए, बायर किसके फायदे के लिए? बायर फॉर हिज ओन बेनिफिट क्या कर सकता है? मे ट्रीट, व्हाट ही मे ट्रीट एंड ब्रीच ऑफ वारंटी। और बायर क्या करेगा? बायर विल आस्क फॉर व्हाट बेटा? बायर डैमेजेस मांग लेगा। किससे डैमेजेस मांग लेगा? बायर जो है वो सेलर से क्या मांग लेगा? डैमेजेस मांग लेगा। इंस्टेड ऑफ व्हाट बेटा? इंस्टेड ऑफ कैंसलिंग द कॉन्ट्रैक्ट, बायर क्या करेगा? फॉर हिज ओन बेनिफिट विल ट्रीट बट व्हाट बेटा? ब्रीच ऑफ कंडीशन एज ब्रीच ऑफ वारंटी। नेक्स्ट, उसके बाद बच्चों, now but can I say when the buyer has used the goods? Whole or part of the goods? जब बायर ने क्या यूज किया है? गुड्स को यूज कर लिए। एक मिनट, कौन से गुड्स को यूज कर लिए? जब बायर ने गुड्स को यूज किया है, कौन से गुड्स को यूज किया है? ऐसे गुड्स जो ब्रीच कर रहे हैं। किसको ब्रीच कर रहे हैं? I'll give you an example. So I went to a shop to take potatoes. आलू लेने के लिए मैं दुकान गया और उसको मैंने कहा कि I want only big आलूज। उसने पैक करके दे दिए। मैंने ऊपर के आलू देखे, ऊपर के आलू एकदम परफेक्ट थे, लेकिन नीचे जब देखा तो वो दम आलू वाले आलू थे, इतने इतने। सो मुझे बताइए कंडीशन सेटिस्फाई हुई है या नहीं हुई है? क्योंकि मैंने उसको क्लियरली बोला था कि मैं बाय क्यों कर रहा हूं? बिकॉज मुझे बड़े आलू चाहिए, मुझे छोटे आलू नहीं चाहिए। दैट्स द रीजन आई एम बाइंग। छोटे छोटे आलू दीजिए। मैंने अब नाउ व्हाट शुड आई हैव डन? व्हाट शुड हैव आई डन? आई मस्ट हैव कैंसल्ड द कॉन्ट्रैक्ट। आई मस्ट हैव व्हाट बेटा? मुझे कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर देना चाहिए था? कैंसिल कर देना चाहिए था। बट मैंने ऐसा नहीं किया। आई डिड नॉट डू दैट। क्यों नहीं किया मैंने ऐसा? क्योंकि मुझे उस दिन दम आलू खाने का मन कर रहा था। तो मैंने क्या किया? बड़े बड़े 3 आलू क्या कर लिए? अलग करके क्या कर लिए? यूज कर लिए। छोटे आलू यूज कर लिए, जो भी है। मुझे एक चीज बताइए, जब मैंने गलत आलू का क्या किया? इस्तेमाल कर लिया, इसका मतलब क्या आपको नहीं लगता कि ब्रीच ऑफ कंडीशन को मैंने रेक्टिफाई कर दिया? रेक्टिफाई कर दिया मतलब रेक्टिफाई नहीं, रेक्टिफाई कर दिया मतलब माफ कर दिया। मैंने ब्रीच ऑफ कंडीशन को क्या कर दिया? रेक्टिफाई कर दिया, माफ कर दिया। कब माफ कर दिया? कैसे माफ कर दिया? जब मैंने वो गलत का आलू क्या कर लिए? कंज्यूम कर लिए। चाहे पूरे आलू कंज्यूम किए या फिर उसमें से एक आलू भी कंज्यूम कर दिया। अब मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को क्या नहीं कर सकता? नाउ आई कैन नॉट कैंसिल दिस कॉन्ट्रैक्ट। पॉइंट नंबर 2। तो मैं क्या मांगूंगा उससे? जब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकता तो मैं डैमेजेस मांग सकता हूं? यस। पॉइंट नंबर 3, when fulfillment of condition is excused by any law, when fulfillment of condition is excused by any law, what does that mean? When fulfillment of any condition is excused by law, मतलब मैंने सामने वाले से बड़े बड़े आलू मांगे थे, उसने मेरे घर पे कौन से आलू भेज दिए? छोटे छोटे आलू भेज दिए। क्यों? सरकार ने एक कानून बनाया है, अबॉलिशन ऑफ ट्रेड इन बिग साइज पोटैटो एक्ट 2020। सरकार ने क्या बनाया बच्चों? द गवर्नमेंट हैज कम अप विद न्यू लॉ दैट प्रोहिबिट्स, दैट अबॉलिशेस व्हाट बेटा?
सेल ऑफ बिग साइज पोटैटो एट मेजरिंग 3 इंचेस। 3 इंच से बड़े आलू को सेल करने पे गवर्नमेंट ने क्या लगा दिया, बैन लगा दिया। एंड दैट्स द रीजन ही हैज सप्लाइड मी व्हाट बेटा, स्मॉल स्मॉल पोटैटोस। तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है, नहीं हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मतलब उसने जानबूझ के कंडीशन फुलफिल नहीं किया, फिर उसके बस में नहीं था, उसके बस में था। इज दैट क्लियर? तो ये सारे केसेस ऐसे हैं जहां पे क्या हो सकता है बच्चों, इन ऑल दीज केसेस व्हाट कैन हैपन, breach of condition can be treated as breach of warranty. Is that clear? And in this case only damages will be paid, but आप सामान को वापस नहीं कर सकते। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखेंगे बच्चों। बच्चों अब जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं दैट इज जो अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं वो किसके बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं, इंप्लाइड कंडीशंस। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड इंप्लाइड? इंप्लाइड शब्द का मतलब क्या होता है? इंप्लाइड का मतलब कुछ चीजें जो आप बिना बोले समझ जाते हैं। इंप्लाइड जैसे पूर्व से सूरज का निकलना, पश्चिम में डूबना, क्या है? इडली के साथ सांभर आना, क्या है? इंप्लाइड है। खाना मुंह से खाना, क्या है? तुम जब खाना खाते तो मम्मी बोलती मुंह में ही डालना बेटा, पिछली बार नाक में डाल दिया था, ऐसा मत करना बेटा प्लीज, पैर पड़ती तेरे में। क्या है बच्चों? खाना मुंह से खाना इज एन इंप्लाइड थिंग। सो इंप्लाइड कंडीशन मतलब ऐसी कंडीशंस जो हर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में क्या रहेंगी, ऐसी कंडीशंस विच वुड रिमेन प्रेजेंट, वेयर दे वुड रिमेन प्रेजेंट, ऐसी कंडीशन जो हर कॉन्ट्रैक्ट में क्या रहेंगी, प्रेजेंट रहेंगी, विदाउट बीइंग स्टेटेड या विदाउट बीइंग अग्रीड। आप अग्री करो या फिर आप अग्री ना करो, आप बोलो या फिर आप ना बोलो, ये कंडीशन कहां पे प्रेजेंट रहेंगी, हर एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में ये कंडीशंस क्या रहेंगी, प्रेजेंट रहेंगी। क्यों? क्यों? क्योंकि इन कंडीशंस को आपके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में डाला है। किसने डाला है? किसने डाला है? सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 ने इन कंडीशंस को कहां पे डाल दिया है, आपके हर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में डाला है। सो इवन इफ यू नो आई सेल समथिंग टू नमेश, आई एम अ सेलर, ही इज अ बायर, वी डोंट नो इफ एनी लॉ, हमको कुछ पता ही नहीं लॉ कुछ है। तुम लोग इतने साल से सामान खरीद रहे हो, सामान बेच रहे हो, वर यू अवेयर दैट देयर एग्जिस्ट एनी लॉ दैट पर्टेन्स टू दैट रेगुलेट्स योर ट्रांजेक्शन? वर यू अवेयर? आपको पता था? नो, वी वर नॉट अवेयर बच्चों। अरे हाँ है ना, वी वर नॉट कॉन्शियस ऑफ द फैक्ट दैट देयर एग्जिस्ट अ पर्टिकुलर लॉ दैट रेगुलेट्स डीलिंग इन गुड्स। पता था क्या आपको? सो ये कंडीशंस कहां पे रहेंगी, हर एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में मौजूद रहेंगी। ये कंडीशन किसने डाली है? सेल ऑफ गुड्स एक्ट ने। तो इसलिए इन कंडीशंस को कौन सी कंडीशन बोलते हैं? दैट्स द रीजन वी रेफर दीज कंडीशंस एज व्हाट बेटा? इस रीजन के चलते हम हर कंडीशन को क्या बोलते हैं? इंप्लाइड कंडीशंस। इज दैट क्लियर? सो लेकिन बायर और सेलर क्या करके, बच्चों बायर और सेलर क्या करके, एक एक्सप्रेस अग्रीमेंट करके। एक्सप्रेस अग्रीमेंट मतलब, इंप्लाइड का मतलब जो चीजें बिना बोले समझ जाए, एक्सप्रेस का मतलब जो चीज बोल के अग्री हो। एक्सप्रेस अग्रीमेंट करके इंप्लाइड कंडीशंस को अग्रीमेंट से हटा सकते हैं। बायर सेलर क्या करके, बायर और सेलर एक्सप्रेस अग्रीमेंट करके क्या इंप्लाइड कंडीशंस को अपने अग्रीमेंट से हटा सकते हैं? यस और नो? यस। तो नाउ
अब हटाएंगे जब का जब हटाएंगे, बट इम्प्लाइड कंडीशन कौन कौन सी हैं जो हर एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में क्या होती हैं, एप्लीकेबल होती हैं? पहला क्या है? कंडीशन एज टू टाइटल, condition as to description, condition as to sample, condition of sale and description, condition as to merchantability, condition as to quality and fitness, condition as to wholesomeness. इतनी है और कुछ भी है? Only this much? ठीक है. Now listen to me. What do you mean by condition as to title? अच्छा, on this Sunday we are organizing a marathon. ठीक है, followed by a cricket match. नहीं, क्रिकेट मैच नहीं होगा. Only marathon is there on this Sunday morning 5:30 AM को सब यहाँ पे रिपोर्ट करेंगे. So we have planned for a 5 kilometer run, come walk. ठीक है, so you could run also, you could walk also. And do assemble here. I would urge everyone, those who come from far away places, they need not come. Even if they come, we would welcome. So, so please come. This is the 5 kilometer run, come walk. Those who intend to run, they can run with me. Those who intend to walk, they can walk with Supan sir. So we have the breeds of all the kinds. So please बच्चों, let's meet. मतलब अपन रोज तो मिलेंगे, बट 6 AM को अपन मिलेंगे संडे को. कहाँ पे? क्लास के नीचे. और उसके बाद ब्रेकफास्ट जो है वो आईकेन एकेडमी स्पॉन्सर करेगा. बट अगर आप चाहो तो आप भी आईकेन एकेडमी को स्पॉन्सर कर सकते हो. कब तक लेने की आदत रखोगे बच्चों? कभी देना सीखो. ठीक है. एंड कम इन गुड ड्रेसेस. ठीक है, जीन्स वीन्स पहन के मत आना. एकदम बढ़िया रनर वनर एकदम लगना चाहिए, स्पोर्ट्समैन आ रहा है. ठीक है, ड्रेस अच्छा होना चाहिए. सो एंड कम, विल हैव फन. मतलब बहुत अच्छा लगेगा. आपके एग्जीक्यूटिव के भी सारे बच्चे आ रहे हैं. दे आर ऑल कमिंग विद देयर फ्रेंड्स ऑल्सो. मतलब वो बोले खुद तो लेके आते हैं, हम अपने खास वाले को भी लेके आते हैं. बिंदास लेके आओ. किसकी लॉटरी कब निकल जाए कोई भरोसा नहीं है. सो बी प्रिपेयर्ड. सो फॉर ऑन दिस संडे विल हैव अ 5 किलोमीटर का रन. एंड डेफिनेटली मैं चाहता हूं कि जो अच्छा CS है वो फिजिकली और मेंटली दोनों ही थे. बिकॉज द मोर यू आर फिजिकली फिट, द मोर यू रिमेन मेंटली फिट. ठीक है, मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ बोथ आर कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स. ठीक है, हेल्थी बॉडी possesses a healthy mind, but it is not essential that healthy mind possesses a healthy body. ठीक है, so who is rich? The one who has both. आपके पास वेल्थ भी होना चाहिए और हेल्थ भी होना चाहिए. वेल्थ तो अपन कर लेंगे CS करके, बट हेल्थ को अपने को इग्नोर नहीं करना. बट 90% ऑफ पॉपुलेशन के साथ ये प्रॉब्लम है कि एवरीवन इज रनिंग बिहाइंड वेल्थ, बट पीपल आर इग्नोरिंग देयर हेल्थ. बट स्टिल बच्चों, अभी तो लोग काफी ज्यादा क्या हुए हैं, अवेयर हुए हैं. आप पुणे, आप सुबह सुबह आते हो, मैं 6-6:30 बजे आता हूँ. सो आई विटनेस मेनी पीपल, यू नो, दे रन. बट स्टिल आप प्रपोर्शन देखो ना पॉपुलेशन से, तो बहुत कम है. मतलब पुणे में अगर 1,70,00,000 लोग लेते हैं तो मुश्किल से सुबह आपको रोड्स पे 1,000 लोग ही दिखते हैं. मतलब जो प्योर एथलीट्स हैं with health purpose, they have, you know, they are on the road. And I'm not counting the people who are already more than, whose age is 65-70 years. ठीक है, वो लोग वॉक करते हैं, उनका कृपा है बच्चों, भगवान ने उनकी जिंदगी दे दिया उनको. अपने को लंबा जीना है. सो लेट्स टेक द फर्स्ट स्टेप. समय आएगी कि नहीं? तो देयर इज वेरी गुड थिंग. तो 2 दिन में आपकी बॉडी को ब्रेक मिल जाएगा. सो यू कैन डेफिनेटली प्लान. जिया हुबली आ रही है, सो हुबली में रन करना, हमको टैग करना. चलिए, एनीवे, श्रीमुख आएगा क्या? और उसके बाद अपन चलेंगे कहीं अपना तुलसी बाग वाले ग्राउंड में चलेंगे. चलिए ना, कंडीशन, सबसे पहली कंडीशन क्या है बच्चों? चलिए, सो एक मिनट. अब बच्चों एक इंटेंशन समझिएगा. इंप्लाइड कंडीशन डालने के पीछे व्हाट इज द इंटेंशन ऑफ लॉ मेकर्स? लॉ मेकर्स क्या करना चाहते हैं? दे वांट टू प्रोटेक्ट द बायर्स. किसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं? ये सारी इंप्लाइड कंडीशन किस लिए डाली गई है? एक मिनट बच्चों, ये सारी इंप्लाइड कंडीशन किस लिए डाली गई है? All these implied conditions have been
इंसर्टेड डाली गई है, किसको प्रोटेक्ट करने के लिए? बायर्स को. सो कंडीशन इज टू टाइटल. सीधी बात है. अगर आप क्या कर रहे हो, इफ यू आर बाइंग गुड्स यू शुड ऑल्सो गेट व्हाट? टाइटल. अगर आप सामान खरीदते हो तो आपको उसकी क्या मिलनी चाहिए? यू मस्ट गेट इट्स ओनरशिप. अरे हाँ या ना? एंड इफ यू डोंट गेट ओनरशिप, मैंने एक सामान तो खरीद लिया बट मुझे क्या नहीं मिला उसका. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल. डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल इज डिफरेंट. आई एम टॉकिंग अबाउट टाइटल. टाइटल का मतलब ओनरशिप. जनरल प्रॉपर्टी इन गुड्स. विच प्रॉपर्टी इन गुड्स बच्चों? सो इफ आई एम बाइंग द गुड्स आई मस्ट हैव व्हाट बेटा? टाइटल. इफ आई डू नॉट गेट द टाइटल देन, पैसा तो दे दिया मैंने, सामान खरीद लिया बट मुझे क्या नहीं मिला, क्या मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता हूं? कैन आई कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट? कैन आई क्लेम डैमेजेस ऑल्सो? क्या मैं डैमेजेस भी मांग सकता हूं? यस. सो दिस इज द फर्स्ट कंडीशन दैट इफ बायर बायस द गुड्स. फर्स्ट कंडीशन, अगर बायर क्या कर रहा है? अगर बायर गुड्स बाय कर रहा है, ही मस्ट ऑल्सो गेट व्हाट बेटा? He must also get the ownership in goods. Condition as to description. Second condition is what beta? Condition as to description. I went to a shop. I gave a description of goods, like which kind of goods I wish to buy. So I gave a description, I want this kind of watch, but I want this belt in blue color. I want this dial in silver color. And I want to have a watch. So I gave what beta? I described the quality of the goods that I intend to buy. मैंने उस गुड्स के क्वालिटी को डिस्क्राइब किया जो मुझे क्या करना था. आई वॉन्ट द सेम शर्ट बट मुझे यहां पे व्हाइट कलर इंडिया का मैप चाहिए इतने में. So what did I do? I gave the description of the goods which I intend to buy. What is the duty of seller? Same goods दो जो किसको मैच करते हैं? अगर गुड्स मैच नहीं करते तो बायर कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर सकता है और क्या क्लेम कर सकता है? तो समझ रहे हो? एक मिनट. सो कंडीशन एज टू टाइटल, इट इज अ कंडीशन. कंडीशन एज टू डिस्क्रिप्शन, इट इज कंडीशन. कंडीशन मतलब इसेंशियल पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. कंडीशन एज टू सैंपल. मैं दुकान में गया, मैंने बोला मुझे ऐसे 10 ग्लास चाहिए. कितने ग्लास चाहिए? सो मैंने क्या दे दिया दुकानदार को? या फिर कई बार आप दुकान जाते हो, दुकानदार भी आपको सैंपल दिखाता है. आपको कोई टी शर्ट पसंद आई, आपने बोला कि मुझे ऐसी 10 टी शर्ट चाहिए. सैंपल कब होता है पिक्चर में? कब आता है? When sample come in picture? When you buy the goods in large quantity. Yes or no? So अगर आपने दुकानदार को क्या दिखाया है? सैंपल दिखाया है. अगर आपने दुकानदार को क्या दिखाया है तो दुकानदार की जिम्मेदारी क्या है? पूरा बल्क मतलब जितनी क्वांटिटी आपने ऑर्डर की है पूरा बल्क करस्पॉन्ड करना चाहिए. करस्पॉन्ड मतलब मैच करना चाहिए. किससे बच्चों? और अगर मैच ना करे तो बायर क्या कर सकता है? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हैं. नेक्स्ट कंडीशन हैज टू सेल एज वेल एज डिस्क्रिप्शन. कंडीशन हैज टू व्हाट बेटा? सॉरी, कंडीशन हैज टू सैंपल एज वेल एज डिस्क्रिप्शन. सैंपल एज वेल एज डिस्क्रिप्शन जो भी है, सेल बाय सैंपल एज वेल एज डिस्क्रिप्शन. ठीक है. आई गिव द सैंपल, मुझे ये ग्लास चाहिए बट इस ग्लास के ये जो 2 एरिया हैं, मुझे यहां पे ब्लैक कलर चाहिए, यहां पे ब्लू कलर चाहिए. सो व्हाट हैव आई डन? सैंपल भी दे दिया और सैंपल के साथ क्या कर दिया? राधा क्या हो गया? तबीयत ठीक नहीं क्या? पक्का ना? क्या दे दिया मैंने? सैंपल भी दे दिया और क्या कर, बोल हो रही हो? नहीं हो रही हो तो बोलना मत. हाँ, तो क्या कर दिया बच्चों? मैंने क्या कर दिया? सैंपल भी दे दिया और क्या कर दिया? डिस्क्रिप्शन भी दे दिया. Now what is the duty of seller? ऐसे गुड्स दो जो क्या करें? चैतन्य ऐसे गुड्स दो जो क्या करें?
सैंपल को भी मैच करें और डिस्क्रिप्शन को भी मैच करें। अगर गुड सैंपल और डिस्क्रिप्शन, सैंपल को मैच करते हैं, सेम ग्लास दिया है बट किसको मैच नहीं करता, या फिर डिस्क्रिप्शन को तो मैच करता है बट किसको मैच नहीं करता, तो क्या बायर दोनों ही सूरतों में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है? क्यों? क्योंकि कंडीशन है, ब्रीच ऑफ कंडीशन है। सो सप्लाई द गुड्स जो किसको मैच करते हैं, किसको करस्पॉन्ड करते हैं, सैंपल को भी और डिस्क्रिप्शन को भी। लेकिन ऐसे गुड्स दिया जो सैंपल को ही मैच नहीं कर रहे हैं और डिस्क्रिप्शन को ही मैच नहीं कर रहे हैं, व्हाट बायर कैन डू? बायर कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर सकता है? कैंसिल कर सकता है। नेक्स्ट इज कंडीशन एज टू मर्चेंटेबिलिटी। व्हाट इज मर्चेंटेबिलिटी? वेरी नाइस। मर्चेंटेबिलिटी का मतलब होता है बिजनेस में वो क्या होना चाहिए? बाय एंड सेल होना चाहिए। कैन आई से दिस ग्लास इज मर्चेंटेबल? कैन आई से माई वॉच इज मर्चेंटेबल? मर्चेंटेबल मतलब जो बिक सकती है, नॉट एज अ स्क्रैप, एज अ गुड्स। कबाड़ में नहीं बेचना है। सो मुझे बताइए कोई भी गुड्स मर्चेंटेबल कब होता है? व्हेन यू कैन assert that this particular good is merchantable. When could you say it? जब वो गुड्स, अच्छा ये घड़ी बहुत महंगी, जितने की भी हो, 1 करोड़ की घड़ी है, बेस्ट घड़ी है, गोल्ड की घड़ी है, और इसके एक एक पार्ट को ना हाथ से क्राफ्ट किया है, बट इसमें एक ही खामी है, टाइम नहीं दिखाती है। सो एट व्हाट प्राइस वुड यू लाइक इट टू बाय फॉर? 100 रुपए, 200 रुपए, 500 रुपए। लेकिन अगर वो घड़ी टाइम दिखाती तो यू कुड हैव बॉट इट फॉर क्रोर्स। बट द वर्स्ट इश्यू इज दैट इट डज नॉट रिफ्लेक्ट द करेक्ट टाइम। समझ में आ रहा है? एसी दुनिया का बेस्ट एसी है। एंजेलिना जॉली ने इसको अपने हाथ से फ्रेम किया है बच्चों। ब्रैड पिट ने इसको 10,000 पप्पियां दी हैं। ऐसा एसी है बच्चे। डोनाल्ड ट्रंप ने इसके पंखों को जोड़ा है, जो भी है, कंप्रेसर को बनाया है। सबसे बेस्ट एसी, पूरी सिल्वर फॉइलिंग यूज की हुई है बच्चे, इसके अंदर सोने के धागे यूज किए गए। बट एक ही चीज है बच्चे, कूलिंग नहीं करता। क्या ये मर्चेंटेबल है? नो, it won't be sold as an ordinary article of the trade till the time it satisfies the purpose for which it is made. अरे हाँ या ना? तो क्या होगा? वो तो गुड्स मर्चेंटेबल कब होगा? गुड्स मर्चेंटेबल कब होगा? जब वो उस पर्पस को सेटिस्फाई करे जिस पर्पस के लिए वो क्या हुआ है, बनाया गया है। इज दैट क्लियर? सो इफ गुड्स इज नॉट मर्चेंटेबल, देन आपने कोई सामान खरीद लिया, सो कैन आई से एज अ बायर देयर इज एन इम्प्लाइड कंडीशन की सेलर आपको जो भी गुड्स देगा वो क्या होगा? क्या होगा? वो मर्चेंटेबल होगा। मर्चेंटेबल मतलब वो उस पर्पस को सेटिस्फाई करेगा जिस पर्पस के लिए वो बनाए। तो अगर आपको सेलर मर्चेंटेबल गुड्स नहीं देता तो इसका रिजल्ट क्या होगा? आप कॉन्ट्रैक्ट क्या कर सकते हो? कैंसिल। अब इसमें एक और चीज याद रखना, जब आप गुड्स खरीदने गए तो गुड्स में क्या था? कुछ तो डिफेक्ट था। यू वेंट टू बाय द शर्ट, शर्ट का थोड़ा सा इतना एरिया वॉज टॉर्न, ठीक है, फटा हुआ था। और ये इस कदर फटा हुआ था कि बाय द नेक्ड आइज यू कुड हैव इजिली जज इट। आप इसका आसानी से क्या कर सकते थे? पता लगा सकते थे अपनी नंगी आंखों से। और आप क्या, कोई भी लगा सकता था, क्योंकि शर्ट अगर सामने फटी है तो इट इज वेरी क्लियरली विजिबल। बट जब आपने शर्ट खरीदी तो आपने उस डिफेक्ट को क्या कर दिया? इग्नोर कर दिया। और ये डिफेक्ट ऐसा था, किसी भी ऑर्डिनरी समझदार इंसान को ये डिफेक्ट दिख सकता था, बट बात की बात है आपने डिफेक्ट को क्या कर दिया? सो इस केस में क्या होगा? क्या आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हो ये उस डिफेक्ट के नाम पे कि नहीं ये डिफेक्ट है तो गुड्स मर्चेंटेबल नहीं है, नो आई एम नॉट गोइंग टू बाय द गुड्स? नो, यू कैन नॉट कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट। हाँ, आप क्या मांग सकते हो?
बट आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि दैट डिफेक्ट कुड हैव बीन इजीली जज्ड, यू नो। नहीं सर ऐसा नहीं होता, हम तो कई बार डिफेक्टिव गुड्स ले आते हैं, हम तो वापस करते हैं। तुम वापस करते हो, दैट्स अ गुड थिंग, आपका दुकानदार बहुत अच्छा है, बट दुकानदार अगर वापस ना ले तो आपके पास सेल ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर कोई लीगल राइट नहीं है। दूसरा, लेकिन जो डिफेक्ट है आपके गुड्स में, अगर वो लेटेंट है, the defects are what beta? Now what do you mean by latent defects? Very nice. The defects, you know, that you discover afterward. So I bought this black shirt. I brought this shirt to my home. I wore this shirt, and when I gave this shirt for laundry, क्या हुआ बच्चों? इसका जो कलर है वो क्या हो गया बच्चों? फेड हो गया, वैनिश हो गया, इसका कलर गायब हो गया। तो ये जो डिफेक्ट है ये क्या था? कैन आई से दिस डिफेक्ट, क्या ये समझ में आ सकता था यार ये जो डिफेक्ट है वो लेटेंट डिफेक्ट है? बेटा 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 15 मिनट से सोने का कोशिश कर रही है वो। नहीं बेटा नहीं, जनता माफ नहीं करेगी आपको। समझो, इफ द डिफेक्ट्स आर व्हाट बेटा? अगर डिफेक्ट्स क्या है? लेटेंट है। लेटेंट मतलब आप जब गुड्स लेने गए थे तब सब कुछ बराबर था, लेकिन बाद में क्या हो गया? बाद में आपको डिफेक्ट पता चला। क्या आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हैं ऑन द ग्राउंड्स कि वो गुड्स, वो डिफेक्ट के चलते अब गुड्स मर्चेंटेबल नहीं है? सो पहली चीज, कंडीशन क्या है कि जो भी आप गुड्स खरीदते हैं, दे शुड बी व्हाट बेटा? दे शुड बी मर्चेंटेबल। इफ दे आर नॉट, why they are not? Because there were some defects are such that, you know, you could have discovered those defects when you were buying the goods, but you did not because you could not. Yes or no? In this case, seller will not be responsible. But if the defects are latent, now next क्या है? लास्ट कंडीशन, सॉरी सेकंड लास्ट कंडीशन क्या है? इंपॉर्टेंट, ध्यान से बच्चों। एक मिनट, सबको सारी कंडीशन समझी? स्वप्निल पक्का? ऋषभ, ओजस, वेरी नाइस। यार आपका नाम क्या है? भूल गया तो। निखिल, समझा मेरे भाई? ये भी निखिल है, बहुत मेहनत करता है। तो मुझे ध्यान देगा बेटा, समझा क्या? ये वाली ये समझा? ठीक है सर, समझा तो ठीक है, नहीं समझा भाड़ में जाए दुनियादारी। चलिए बच्चों, एनीवे तो बच्चों नेक्स्ट कौन सी कंडीशन है बच्चों? कंडीशन हैज टू व्हाट बेटा? कंडीशन हैज टू क्वालिटी और फिटनेस। ध्यान से बच्चों। बच्चों, कैन आई से देयर इज एन इम्प्लाइड कंडीशन दैट द गुड्स दैट यू आर बाइंग, जो आप क्या खरीद रहे हो, वो फिट होंगे किस पर्पस के लिए? जो गुड्स आप बाय कर रहे हो वो फिट होंगे कौन से पर्पस के लिए? जिसके लिए वो क्या हुए हैं गुड्स, जिसके लिए वो गुड्स बने हैं। हाँ या ना? देयर इज एन इम्प्लाइड कंडीशन दैट द गुड्स विल बी फिट फॉर द पर्पस फॉर विच दे आर मैन्युफैक्चर्ड। हाँ या ना? बट देयर इज नो इम्प्लाइड कंडीशन कि गुड्स किसके लिए फिट होंगे? बायर के पर्टिकुलर पर्पस के लिए। सो आकाश की मम्मी जो है वो इनो ली और इनो से ढोकला बनाया। क्या बनाया? इनो से ढोकला के बनाने के लिए यूज करते हैं इनो, द ग्रेट इंडियन इनोवेशन। सो वो ढोकला ऐसे फट गया, इनो से ऐसा आवाज आई। आज मैं सुबह सुबह बाल सुखा रहा था बच्चों ऐसे ड्रायर से, सला आग लग गई वो ड्रायर में। तुम्हारे सर का दूसरा जन्म हुआ है बच्चों। तो इसकी मम्मी बेचारी वही बना रही थी इनो से ढोकला, डुक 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 डुक, पूरा बच्चों पूरे घर में ढोकला ही ढोकला लग गया बच्चों। जहां से खाना है यू कैन जस्ट हैव इट। सब बच्चों, आंटी बड़ी गुस्सा है। आकाश बोलता है डोंट वरी मम्मा, मैं लॉ का स्टूडेंट हूं, कोई छोड़ूंगा नहीं। और आकाश ने इनो के खिलाफ केस फाइल कर दिया कोर्ट में कि इनो डज नॉट मेक ढोकला वेल।
Will this case be accepted? नंबर वन, मैंने वॉशिंग मशीन खरीदी, लस्सी मेरे यहाँ बहुत सारे लोग पीते हैं तो मैंने वॉशिंग मशीन खरीदी लस्सी बनाने के लिए। बनती है पंजाब में, राजस्थान साइड इफ यू गो बनती है, राजस्थान में भी मैंने अपनी आंख से देखा, अभी तो मैं राजस्थान गया था घूमने के लिए। हाँ, वॉशिंग मशीन एंड मिक्सर ग्राइंडर का मोडस ऑपरेंडी सेम है ना, वो ऐसे ही चलता है डक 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 डक। और उससे अच्छी वॉशिंग मशीन बनती है ड्रायर में, वो ड्रायर नहीं होता, उसमें बहुत अच्छी लस्सी बनती है। इनफैक्ट वो जो दही है वो इतने अच्छे से मिस जाता है, क्या बोलते हैं उसको इंग्लिश में, ब्लेंड हो जाता है। नहीं, देयर इज अ वेरी गुड वर्ड इन इंग्लिश, वो मुझे याद नहीं आ रहा, जो डिसॉल्व मतलब खत्म हो गया सब कुछ, सिर्फ पानी बचेगा। तो बच्चों वो इतनी जल्दी से मिस जाता है ना कि मतलब आप पागल ही हो जाओगे बच्चों। राजस्थान का लस्सी तो मैं याद करो मेरे मुंह में पानी आ रहा है बच्चों। ऐसे बड़े ग्लास में दे यूज्ड टू गिव, इतना बड़ा ग्लास, वो भी उसका मिट्टी का ग्लास, ठीक है, 40 रुपीज का देते थे, इतना ही बड़ा, लिटरली इतना बड़ा ग्लास। और लस्सी के इतने एरिया तक तो बच्चों उसमें किशमिश, काजू, बादाम, पिस्ता, और बच्चों क्या टेस्ट। मतलब मैं पूना में रह के मेरे लिए डाइट करना इज वेरी इजी, क्योंकि मुझे यहाँ पे खाना पसंद ही नहीं है बच्चों। आप किसी भी जगह जाओ पनीर एक जैसा ही मिलता है, पनीर बटर मसाला, आप चाहे हयात में खाओ, चाहे मैरिट में खाओ, चाहे रोड के किनारे 35 रुपए में खाओ, एवरीवेयर इट्स वन एंड द सेम। आप जाओ एक बार नॉर्थ वॉर्थ, आपको समझ में आएगा, 4 दुकानें, चारों का फ्लेवर क्या होगा, अलग होगा बच्चों। दैट्स द फूड। समोसा साले यहाँ के समोसे ऐसा लगता है साले वो मैल न्यूट्रिशियस होते हैं साला, इतने छोटे समोसे। वहां पे जाओ ऐसा बड़ा समोसा बच्चों, उसके अंदर आलू इतना सारा। और यहाँ के समोसे ना बहुत मिस रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, समोसे बड़े होंगे उसके अंदर आलू का मसाला इतना सा बच्चों, वो पूरा लेयर ना वो मैदे का ही तैरता रहता है। चलिए बच्चों, एनीवे, सो आई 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 बॉट अ वॉशिंग मशीन, और वो लस्सी निकालते कैसे पता है ना, वो ड्रेन वाला बटन होता है, ड्रर, पूरा लस्सी एक बार में गिरता है, झक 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 झक। और बच्चों तुम देखोगे तुम्हारे मुंह में पानी आता रहेगा, इतना भयंकर वो लोग बनाते हैं, ठीक है। आई हैव विटनेस्ड दिस थिंग बिफोर माई आईज। तो एनीवे, तो ये सारी चीजें, अब वो लेकिन उसने वो लस्सी बनाया, मशीन लगाया, फड़ा फूट गया, पूरे रूम में क्या हो गया, यस और नो बच्चों, पूरा रूम लस्सीमय हो गया, यस और नो। तुम केस फाइल कर सकते हो वॉशिंग मशीन बेचने वाले के खिलाफ, पक्का? नहीं। निखिल बहुत बढ़िया फॉर्मल शूज लेके आया, ब्लैकबेरी के, एकदम जोरदार शूज, शूज नहीं सॉरी शूज, वो बचपन में आता शूज बोलने का। तो अब क्या, वो अपने गांव का इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं रहता है, अपन भले कितने भी जेंटलमैन बनने का ट्राई करें। सो निखिल जो है एकदम नए चमचमाते शूज लेके आया, ब्लैक कलर के, ब्लैकबेरी के फॉर्मल शूज। इसी गर्लफ्रेंड ने बोला कि चलो स्विम करेंगे, और बोलती मैं चाहती हूँ कि आप जूते पहन के स्विम करो, मतलब बाकी चीजें भी पहनो बट जूते भी पहनो। सो ये जूते पहन के, वही ब्लैक जूते पहन के स्विमिंग पूल में क्या हो गया, कूद गया, जूते हो गए खराब हो गए। नाउ ही वांट्स टू फाइल अ केस अगेंस्ट ब्लैकबेरी, खराब जूते दिए। नाउ इन ऑल दीज 3 एग्जाम्पल, कैन यू विटनेस सम काइंड ऑफ सिमिलैरिटी? इन तीनों केस में आप गुड्स को उस पर्पस के लिए यूज नहीं कर पा रहे हो जिस पर्पस के लिए गुड्स बने हैं। सो क्या होगा, इन तीनों केस में आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसी कोई इंप्लाइड कंडीशन नहीं कि गुड्स कौन से पर्पस को सेटिस्फाई करे, ऐसी कोई इंप्लाइड कंडीशन नहीं है कि गुड्स बायर के पर्टिकुलर पर्पस को क्या करे, सेटिस्फाई करे। सो क्या होगा इस केस में, कुछ नहीं, यू कैन नॉट कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट, नीदर यू कैन क्लेम डैमेज, बिकॉज यू आर नॉट यूजिंग द गुड्स फॉर द पर्पस फॉर विच इट वॉज मेड। लेकिन अब बच्चों ध्यान देखिए, इस रूल के एक्सेप्शन है। इस रूल के क्या है एक्सेप्शन? बोल तो अगर अगर 3 कंडीशन क्या हो गई हैं, अगर 3 कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं तो इंप्लाइड कंडीशन आ जाएगी। अगर 3 कंडीशन क्या हो रही हैं, सेटिस्फाई हो रही हैं, तो क्या आ जाएगी, इंप्लाइड कंडीशन आ जाएगी। कौन सी इंप्लाइड कंडीशन आ जाएगी? कि गुड्स को फिट होना पड़ेगा। किसके लिए फिट होना पड़ेगा? बायर के।
पर्टिकुलर पर्पस के लिए. नाउ व्हाट आर द थ्री कंडीशंस? पहला, यस यस, पहला मैं दुकान जाऊंगा और क्लियरली बताऊंगा मुझे ऐसा इनो दो या मुझे ऐसा सोडा दो जिससे मैं क्या कर सकूं, ढोकला बना सकूं. निखिल बोलेगा मुझे ऐसे फॉर्मल शूज दो जिसको पहन के मैं क्या कर सकूं. नमेश बोलेगा कि मुझे ऐसी वॉशिंग मशीन दो जो क्या बना सके. आपका जो भी पर्पस है, जिस पर्टिकुलर पर्पस के लिए आप क्या करना चाहते हैं, गुड्स को यूज करना चाहते हैं, डिस्क्लोज दैट पर्टिकुलर पर्पस टू होम. सेलर को ये पर्टिकुलर पर्पस आपने क्या करना है, डिस्क्लोज करना है. उसके बाद सेलर क्या करेगा, व्हाट वुड द सेलर डू? सेलर क्या करेगा, आपको ला के देगा कि बोले दिस इज द वॉशिंग मशीन दैट मेक्स द लस्सी इन द मोस्ट हैपनिंग मैनर, बाय इट. सो नाउ second point, you are not supposed to question on the preferences of the seller. So second is you have to rely on what beta, on choice and judgment of whom. Second is you have to rely on what beta, you have to rely on the choice and the judgment of whom, बच्चों, seller. और तीसरा, अच्छा एक और चीज उसमें, एक और है, गुड्स शुड नॉट बी बॉट अंडर एनी ट्रेडमार्क और ब्रांड नेम. मतलब अब आपने ये तो बोल दिया कि सर एकदम अच्छी लस्सी बनाने वाली वॉशिंग मशीन दो, बट साथ में तुमने ये भी बोल दिया कि वो मशीन एलजी की होनी चाहिए. तो इससे क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा, सेलर का जजमेंट रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा ना. सेलर का जजमेंट क्या हो जाएगा, सेलर को लग रहा था कि यार वर्लपूल की वॉशिंग मशीन से सबसे अच्छी लस्सी बनेगी, बट तुमने क्या बोल दिया. सो देयर शुड बी नो रेस्ट्रिक्शन ऑफ व्हाट बेटा, ब्रांड नेम. और तीसरा, सेलर को ऑर्डिनरली किस में डील करना चाहिए, उसी गुड्स में डील करना चाहिए जो तुमने डिस्क्राइब किया, जो तुमने मांगा. तो तुमने क्या मांगा है, वॉशिंग मशीन या लस्सी? अबे वॉशिंग मशीन मान लेने गए अपन, क्या लेने गए अपन, तो सेलर को किस में डील करना चाहिए. तो अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाई होती, पहली पर्पस बताओ, दूसरा किसके ऊपर रिलाय करो, स्किल, तीसरा ब्रांड नेम का रेस्ट्रिक्शन मत डालो, और चौथा ऑर्डिनरी सेलर को उन्हीं टाइप की गुड्स में डील करना चाहिए. अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई और मैं वॉशिंग मशीन लेकर आया और उस वॉशिंग मशीन ने भी लस्सी बराबर नहीं बनाई, क्या मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता हूं, यस और नो? पक्का? बेचारे ने पहले ही बता दिया निखिल ने कि गर्लफ्रेंड चाहती है कि मैं क्या करूं, फॉर्मल शूज, ब्लैक शूज पहन के मैं स्विम करूं. शी लाइक्स मी व्हेन आई वेयर फॉर्मल्स. तो दुकानदार में आउट ऑफ क्यूरियोसिटी पूछ लिया कि भाई ऊपर क्या पहनोगे, बोले पूरा फॉर्मल टाई वाई सूट वूट पहन के. और उसने पूछा कि भाई वो क्या पहनेगी, बोले नहीं वो आप वो दैट्स माय पर्सनल, आप बताओ कि क्या करना है, ऐसे जूते मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे. वो बेचारा 2 घंटे तक ढूंढा, 2 घंटे के बाद उसने जूते ला के दिए. उसके निखिल ने बोला चलो ठीक है. उसका निखिल आया, तैरना शुरू किया, जूते खराब हो गए, ऐसे फूल गए बच्चों, निखिल के पैर से नहीं निकल रहे बच्चों. तो बच्चों क्या होगा, काटना पड़ेगा बच्चों निखिल का पैर, यस और नो? ऐसा किसने कहा, डॉक्टर नमेश एमकॉम. तो मुझे ध्यान से देखिए ना, इन दिस केस क्या निखिल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है, यस और नो? अरे यस और नो? ही कैन कैंसिल. व्हाई नॉट प्राची? ध्यान नहीं था, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा ना, क्योंकि इसने तीनों कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? क्लियर है सबको बच्चों? नेक्स्ट कंडीशन बच्चों, कुछ नहीं बच्चों, कंडीशन हैज टू व्हाट बेटा, now what is condition as to wholesomeness?
समझ, सीधी सी याद रखना, दिस कंडीशन इज एप्लीकेबल ओनली टू व्हाट बेटा? तो अगर आपको कौन से गुड्स बेचे जाते हैं खाने पीने के, अगर आपको खाने पीने के कौन से गुड्स बेचे जाते हैं? अनहाइजीनिक गुड्स बेचे जाते हैं, गंदे गुड्स बेचे जाते हैं, ठीक है? समय वेजिटेरियन है क्या? ओके, वेरी गुड। अंकिता, वेरी नाइस। एक दिन दुकान गई मछली खाने के लिए, मछली खाती हो? तो मछली खा रही थी और मछली खाई तो बच्चों प्लास्टिक का इतना बड़ा टुकड़ा निकल गया मछली से। ये सुनो बच्चों, जिस हिसाब से हम लोग पर्यावरण का हनन कर रहे हैं, तो हो गई बच्चों, मछली वछली खाओगे तो मछली वो उससे निकलेगा बच्चों, प्लास्टिक का बॉटल निकलेगा, ढक्कन निकलेगा, बॉटल के अंदर दारू थी तो फ्लेवर्ड मछली भी आएगी। तो बच्चों ध्यान से देखिए, सो मछली आ गई बच्चों, मछली का वो प्लास्टिक निकला। कैन आई से शी इज हैविंग द गुड्स विच आर नॉट गुड फॉर हेल्थ? शी इज हैविंग द गुड्स विच आर नॉट गुड फॉर, so in this case can she cancel the contract? Of course she can, but the more emphasis will be, ज्यादा फोकस होगा किसके ऊपर, क्या क्लेम करने के ऊपर? कैंसिल। क्या मछली 50 रुपए की थी वो वापस कर देगी, बट कैन आई से मोर एम्फेसाइज विल बी ऑन व्हाट? क्लेमिंग ऑफ डैमेजेस। इज दैट क्लियर? तो मैंने आपके साथ क्या डिस्कस की? आई डिस्कस्ड विथ यू ऑल द इम्प्लाइड कंडीशंस। सो बच्चों प्लीज ये सारी कंडीशंस आप रीड करना आज घर जाके, टुमारो विल स्टार्ट अगेन। आज के लिए बस करेंगे, प्लीज